हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे जो एक जॉयस्टिक होती है गेम खेलने के लिए यूज़ की जाती है उसको ठीक कैसे किया जाए। जैसे जो बटन होते हैं इसमें गेम खेलते टाइम इनका बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है, और इससे ये ख़राब हो सकते हैं जल्दी ही, ठीक है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि जो जॉयस्टिक के बटन होते हैं इनको कैसे ठीक किया जाए। चलो दोस्तों आइए देखते हैं। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं। दोस्तों जो जॉयस्टिक का पीछे का कवर है वो हमने हटा दिया है। अब हम जो ये सर्किट दिख रहा है इसको हटाएंगे। ठीक है, ये इसका आगे का कवर जिसमें ये रबड़ लगी हुई है बटन की, ठीक है। और अब हम इसको उल्टा करके देखेंगे, ठीक है। ये इसका सर्किट, ठीक है, जो बटन में यूज होता है। यहाँ पे जब ये बटन टच होते हैं तो ये काम करता है। दोस्तों आपको जो ये सर्किट दिखाई दे रहा है ये, और जो ये बटन की रबड़ दिखाई दे रही है ब्लैक कलर की, ठीक है, ये इसमें इन पे क्या होता है कि धूल जम जाती है और जो कार्बन है वो जम जाता है, जिससे कि इनका जो प्रॉपर टच नहीं हो पाता, जिससे रिमोट काम करना बंद कर देता है, इसके बटन खराब हो जाते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम जो कान साफ करने की रुई होती है वो लेंगे और इससे हम धीरे धीरे जो ये सर्किट दिखाई दे रहा है हल्के हाथ से इनको साफ कर देंगे ऐसे। और जो ये आपको बटन दिखाई दे रहे हैं इनको भी हम हल्के हाथ से साफ कर देंगे। दोस्तों अगर आपकी जॉयस्टिक के बटन हैं वे साफ करने के बाद भी काम नहीं कर रहे हैं तो आपको ये जो रबड़ है ये नहीं लगानी होगी। ये रबड़, ठीक है, ये तीनों रबड़ ये मार्केट में आपको आसानी से मिल जाएंगी, ठीक है। ये 10 रुपए की आती हैं तीनों रबड़। ये देखिए इस तरह की पैकिंग में आती हैं, ठीक है। ये पूरी पैकिंग 100 रुपए की होती है और इसमें 10 सेट होते हैं, मतलब 1 2 3 इनका ये एक सेट है, ठीक है। और ये 10 रुपए का मिलता है, मतलब ये पूरी 100 की और इसमें 10 सेट होते हैं ऐसे, ठीक है। तो आप ये मार्केट से ले सकते हो और इसमें लगा सकते हो। मैं अभी आपको ये लगा के दिखा देता हूँ। क्या होता है कि इसमें जो ये रबड़ होती है ये जल्दी ही खराब हो जाती है। ये देखिए ये यहाँ का है। और इसमें ये साइड के बटन भी आते हैं, जो ये बटन है इनकी रबड़ भी साथ में आती है। ये पूरा पीस होता है और एक ये पूरा सेट है 10 रुपए में, ठीक है। ऐसे 10 सेट होते हैं इस थैली में, ठीक है। तो आप मार्केट से ये पूरी पैकिंग ला सकते हो, ठीक है। और इनको भी आप हटा के ये दूसरी पैकिंग ये लगा दो, ठीक है। ये अच्छी तरह से बिल्कुल अब सेट हो गया है, ठीक है। ये बिल्कुल नई रबड़ लगाई है अब, ठीक है। इनकी प्रॉब्लम ये होती है जॉयस्टिक में, अगर ये नहीं है तो समझो आपकी जॉयस्टिक भी नई हो गई है, ठीक है। और इनको भी हम अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं। ये लीजिए दोस्तों, ये तीनों रबड़ हमने चेंज कर दिए हैं और साथ में ये दोनों रबड़ भी हमने चेंज कर दिए हैं। इससे आपका रिमोट क्या होगा, बिल्कुल नया हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपके रिमोट में नहीं होगी। अब हम इसको धीरे धीरे बंद कर देते हैं।
अब इसका जो पीछे का कवर है वो भी इस पे लगा देते हैं। जो इसके बटन है इसको हम बाद में लगा लेंगे, ठीक है। पहले हम इसको जो कवर है इसको लगा देते हैं। ये अब सारे नट हमने बंद कर दिए और इसके जो बटन है अब हम धीरे से ऐसे लगा सकते हैं। ठीक है, और ये भी हम यहाँ पे लगा देते हैं। ठीक है, और ये जो हमारा रिमोट अब बिल्कुल सारे बटन ओके काम कर रहे हैं। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह से आप मात्र 10 रुपये में अपनी जॉयस्टिक को घर पे ही ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ लाइक एंड शेयर। थैंक यू।